आपको अगर लगेगा हवाई जहाज का खिड़की खोल के झांकना चाहिए, -60 डिग्री हो गए, झांकेंगे तो इसे झंकले रह जाएंगे। जा समझ में गए, सेल्फी रह जाएगा आपका वहां। इसलिए जहाज का दरवाजा बंद रहना बहुत जरूरी है। तो इतना वहां ठंड रहता है कि जो उसमें से भाप निकलता है ना, देखिए कहीं पे भी इंजन रहेगा गर्म रहेगा तो भाप निकले, वही भाप जैसे ठंड के दिन में हम लोग ऐसे मुंह से भाप छोड़ते हैं ना, तो ऐसे जमा हो जाता है। तो वही वो जहाज का जो एग्जॉस्ट होता है, जो उसमें से भाप निकलता है, वो भाप क्या हो जाता है, जमा हो जाता है। और बहुत ज्यादा ऊंचाई पर हवाएं नहीं चलती हैं, तो भाप जमा का जमा रह जाता है।